हेलो बच्चों, ये देखो कितने सारे टॉयज हैं और अभी हम डंपर ट्रक को लेकर जाएंगे आगे ताकि हम यहाँ से कुछ सब्जियाँ तोड़ सकें। चलो इस सब्जी को तोड़कर घर पर लेकर चलेंगे ताकि हमारे मम्मी भी खुश हो जाएं। यस, डंपर ट्रक को कर दिया है सब्जी से लोडिंग और अभी हम लेकर जाएंगे घर पर। वाह, कितनी बढ़िया है ये तो। अरे हम इसको खाएंगे। लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर माय चैनल। गुड बाय।